आधा कप मूली का रस ले लो, इसमें 1 चम्मच अदरक का रस मिला लो और साथ ही इसमें 4 चुटकी काली मिर्च का पाउडर भी मिला लो और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लो। अब जिन भी लोगों को बार बार सर्दी जुकाम की शिकायत रहती हो, चाहे एलर्जिक राइनाइटिस की समस्या हो, चाहे साइनोसाइटिस की समस्या हो, बार बार जल्दी जल्दी लौट लौट कर बुखार आता हो, बदलते मौसम में तुरंत ही खांसी शुरू हो जाती हो, ऐसे लोगों के लिए यह मिक्स किया हुआ मूली का रस विशेष रूप से फायदेमंद होता है। इसका प्रयोग दिन में 1 बार करना होता है। सुबह खाली पेट इसका यूज करना चाहिए और इसे हमेशा हल्का गुनगुना करके ही यूज करना